सब उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। आप जानते हैं दिस इज योर बॉय लिटिल एडी। We have two wear, bada underwear and chota underwear. Please come on the stage now. तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। तो गाइस आज हम खड़ा करेंगे इस बोतल को इस प्लेट के अंदर। गलत नहीं समझिएगा, कुछ भी बोतल yes. और इसको फ्लिप करेंगे। सिंपल फ्लिप तो आपने देखी होगी, पर फ्लिप करके इस बॉक्स में खड़ा करना बहुत ही मुश्किल है, ठीक है। और जो फ्लिप ना कर सका वो खाएगा एक लेमन मार्ट, और लेमन मार्ट खा के जिसने किया वो खाएगा पाउडर करके। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बगैर किसी बकचोदी के। तो स्टार्ट करते हैं पुगन के पकाने के साथ। 1 2 and I am the bar going and you are playing. Okay. First And you are playing. and you are playing man. Let's go. चलो चल। आपको मैं ये भी बताना पसंद करूंगा कि 3 चांस होंगे फ्लिप करके इसमें खड़ा करने के। अगर ना किया तो लेमन मार्ट खाएगा और फिर पाउडर खाएगा। कुछ भी हो जाए इसको इसमें लाल में खड़ा करना है बोतल। अगर ना खड़ा किया तो तेल लगा के मालिश होगी पीठ पे। पाउडर के साथ। पाउडर के साथ। इसमें बिटवा इसमें। वाह नाइस ट्राई। वाह ब्यूटीफुल। लेमन मार्ट पीजिए। चलो ये पुष्पा के बाप रे। ये हंस पड़ा। ये तो ऐसे यार टॉफी खा रहा है। चला दे वीडियो। हट। तो जल्दी है ये यार है। बहुत साफ कर लिया। वो यार आउट सुन रहा है यार। इंग्लिश मेरी बहुत अच्छी है दरअसल ना। इंग्लिश सीखने के लिए माय एजुकेशन इज वेरी फास्ट। लेट्स गो, कम ऑन। अब इसकी बारी आ गई है। चल दे बारी कर। एक बचवा। अभी खड़ा होगा मेरा फ्लिप वाला स्टेप। No. यार काटेंगे। No. कितनी हो? एक होगा ना भी मेरा। नहीं No. लेमन मार्ट खाइए। And खाली politely बाजेगा so I am okay. मेरी जान। तो चलो मेरी बारी आ चुकी है। जैसा कि आप जानते हैं आई एम द प्लेयर इन दिस गेम। चलो 3 2 1 स्टार्ट कीजिए। यस स्टार्टिंग। मीठा ओह सो क्लोज। very close. Oh, very close. Oh yes. गए टेंशन नहीं लेनी, इसको दौड़ा पड़ता है बेटी। Oh wow मैं बस भी कर दे। wow. Next and last try. मेरे ख्याल से जिसने पहले नींबू खाया था। अच्छा लाइव मुझे पता सुना तो फिर रिएक्शन करना ही है क्योंकि तुझे खट्टे से बहुत डर लगता है। चलो वाह 1 जैसा कि आप जानते हैं इसके चीतड़े उड़ गए हैं। चिथड़े नहीं चिछड़। वाह 2 जैसा कि आप जानते हैं मेरी बारी है इसके मुंह पे ठाम मारने की। 3 मैं पसंद अब आके ना फान दो। मीठा था। आके ना फान दो। आके ना फान दो। आके फान ना।
बुवन कर आगे बंद आगे बंद चबा चबा इसको आंखें बंद की इसने आंखें बंद की इसने आंखें बंद की इसने आंखें बंद की हैं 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 किसने किया तुमने? I am back in my game. I am the Bacha of my game, and I am the underworld king. And we are subscribe and like करें. Subscribe and like करें. ये बहुत अच्छी बात की है इसने। Yes. Subscribe and लाजमी करें. मेरी बहुत रीजन को ज्वाइन करें। बैनर आइकन को प्रेस करें बोतल मारांगा नहीं दे। सनी लियोन आती है इसमें। चलो गेम खेलो। चलो चलो यार स्टार्ट करने तो मेरी गेम बदतमीज चलो चलो ये भाग लो जानो। वेरी क्लोज टू टू चले यार लेमो तुझे पता है मैं खा तो लेता हूं मैं अपनी पसंद का खाऊंगा नहीं ये वाला यार ये मैंने तेरी पसंद का खाया था ना कैमरे के सामने चलो रोने कर ओम नमः शिवाय पकड़ो इसको पकड़ो पकड़ो इसको पकड़ो इसको पकड़ो मैं फेस साफ कर लूं खट्टा और कोड़े में फर्क क्या है? खट्टा और कोड़े में कोड़ा जो बना है क्यों करते हैं लोग जो खट्टा तो आत्मा डांस करती है आंसू भाटी आपका एक हो गया है आंसू भाटी आपके 2 हो गए हैं एलेक्स भट्टी अस्सलाम वालेकुम हम बाटा खाएंगे वही तो क्या ये वाला खट्टा मैंने ये माल्टी खाना पड़ेगा तुझे खाना पड़ेगा देखो खाना पड़ेगा ये खट्टा था ना इसलिए खाना पड़ेगा आहिस्ता आहिस्ता दिस इज वेरी ब्यूटीफुल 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 निकापो दे ओए होली होली आगे आएंगे गाई गल सुनो चैनल ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰ ਦੇਣਾ ਇਹਦੀ ਪੋਸਟ ਸਬਸਕ੍ਰਿਪਸ਼ਨ ਜੁਆਇਨ ਕਰਨੇ ਚੁੱਪ ਕਰ ਯਾਰ ਜ਼ਰਾ ਇਹਦੀ ਪੋਸਟ ਸਬਸਕ੍ਰਿਪਸ਼ਨ ਜੁਆਇਨ ਕਰਨੀ ਹੈ ਦੱਸਣਾ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿੰਨੇ ਕਿਹਾ ਨਹੀਂ ਦੱਸਣਾ ਨਹੀਂ ਤੇ ਮੈਂ ਆਰਡਰ ਮਾਰਨਾ ਜੇ ਸਭ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਜੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਦੱਸ ਦੋ